नमस्कार, खबर की दुनिया में आपका स्वागत है और मैं हूं अतुल श्रीवास्तव। आज मैं पहुंचा हूं गायत्री मंदिर के प्रांगण के पास, यानी गोपालगंज के गायत्री मंदिर के प्रांगण के पास, जो केंद्रीय विद्यालय से होके ये रास्ता इधर को आता है। और मैं आज आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि बॉडी को फिटनेस कैसे रखेंगे। तो उसके लिए हम अभी पहुंचे हैं गोपालगंज के मशहूर चैंपियंस ताइक्वांडो एकेडमी में, और यहाँ पे उनके मास्टर से मिलेंगे और यहाँ के बच्चों के एक्टिविटी कैसे कराई जा रही है वो आपको दिखाने वाले हैं। यहाँ हाथ सैनिटाइज करें, यानी कि अंदर जाने से पहले यहाँ बच्चे सब हाथ को सैनिटाइज करते हैं, फिर ट्रेनिंग हॉल की ओर प्रवेश करते हैं। ये देखिए, कैमरा से यूज करेंगे, यहाँ देखिए बच्चा सब कतार में लगा हुआ है। कोरोना वैक्सीन आया नहीं है, तो हमें कौन कौन से उपाय करने चाहिए कोविड से निपटने के लिए, वो हमारे मास्टर जो हैं वहाँ वो बताएंगे, और बच्चे क्या क्या एक्टिविटी कर रहे हैं वो हम आपको दिखाने वाले हैं। तो हम अभी ट्रेनिंग हॉल के अंदर पहुँच चुके हैं, जहाँ देखिए आप किस प्रकार से जितने भी स्टूडेंट्स हैं, बच्चे हैं, वो अपना अपना जगह ग्रहण कर लिए हैं। अब आगे क्या होने वाला है हम आपको दिखा रहे हैं, वीडियो के माध्यम से देखिए। यहाँ पे गर्ल्स के लिए गर्ल्स ट्रेनर हैं और बॉयज़ के लिए बॉयज़ ट्रेनर्स हैं। वार्म अप हो रहा है। बॉयज़ के लिए मास्टर ट्रेनर हैं, गर्ल्स के लिए गर्ल्स ट्रेनर हैं। अब ये सब करने का क्या फ़ायदा है, खुद हम बच्चों से पूछेंगे और जो मास्टर हैं मास्टर से भी पूछेंगे। फिलहाल देखते रहिए और क्या क्या एक्टिविटी चैंपियंस ताइक्वांडो एकेडमी गोपालगंज में कराए जाते हैं। ऊपर उठाओ, पूरा ऊपर उठाओ, पूरा ऊपर उठाओ, कि बॉडी फिट रह सके। ये चेन टच करो, चेन। बहुत अच्छे, शाबाश, बहुत अच्छे। देखते जाइए आप लोग किस प्रकार से यहाँ पे कौन कौन सा एक्सरसाइज कराया जा रहा है, सिटअप कराया जा रहा है। आप लोग भी घर पे भी ये सब कर सकते हैं। फास्ट फास्ट फास्ट, साउंड के साथ। वन टू वन, बहुत अच्छा, चलो गो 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 गो, स्पीड में। तो आप लोगों ने देखा कि चैंपियंस ताइक्वांडो एकेडमी जो है गायत्री मंदिर के पास, वहाँ पे बच्चे सब कैसे अपना एक्टिविटी दिखा रहे थे। अब हम बातचीत करेंगे यहाँ के जो मास्टर हैं, जो ट्रेनर हैं, उनसे। खबर की दुनिया में आपका स्वागत है। यहाँ पे जो आप ट्रेनिंग करवा रहे हैं, इसके विषय में सबसे पहले हमारे दर्शकों को बताएं कि ये ट्रेनिंग करना क्यों ज़रूरी है। मेरा नाम विनीत कुमार शर्मा है और मैंने बीपीएड किया हुआ है, और उसके अलावा मैं ताइक्वांडो कोच भी हूँ। मैंने अंतर्राष्ट्रीय मार्शल आर्ट में सिल्वर मेडल जीता हुआ है, और उसके बाद मैंने सोचा कि गोपालगंज को अपनी सेवा दूँ, जिसके लिए मैं प्रयासरत हूँ और क्रियाशील हूँ जी। तो अभी हम प्रत्येक सुबह कुछ ही दिन से शुरू किया हूँ। मैंने देखा कि बहुत सारे बच्चे जो हैं डीएक्टिवेट हो गए हैं, स्कूल में उनकी कोई एक्टिविटी नहीं है, वो होम सिक हो गए हैं। मतलब वो दिन भर घर में रहते हैं, मोबाइल से पढ़ाई करते हैं, मोबाइल में ही लगे रहते हैं।
तो इसको लेकर मैंने फिर से ताइक्वांडो एकेडमी को शुरू किया, जिसमें बच्चों का इम्यूनिटी पावर बढ़ाना, मेंटल जो बौद्धिक विकास है उसको बढ़ाना, शारीरिक विकास है उसको बढ़ाना, ये सारी सुविधाएं बच्चों के अंदर डेवलप की जा रही है। तो उसके लिए मैं ये एकेडमी को रन करवा रहा हूँ। अच्छा, क्या नाम है आपका? सृष्टि शर्मा। अच्छा, यहाँ पे क्या क्या चीज़ होता है, किस लिए तुम आती हो? पहले तो हम लोग सेल्फ डिफेंस के लिए, जो बदमाश लड़के होते हैं उनसे सेल्फ डिफेंस करने के लिए सीखते हैं, अपना इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सीखते हैं। जैसे अभी कोविड-19 था तो यहाँ पे हम लोग अपने फिटनेस पे ध्यान देने आए थे और इम्यूनिटी बढ़ाने आए थे। और हम लोग को सेल्फ डिफेंस भी सिखाया जाता है, साथ में हम लोग की डाइटिंग पे, फाइट पे और ये सब पे भी ध्यान दिया जाता है। और साथ ही साथ हम लोग को फाइट भी सिखाया जाता है सेल्फ डिफेंस के लिए। और मैं येलो बेल्ट हूँ, इसमें 5 बेल्ट होते हैं, वाइट बेल्ट, ग्रीन बेल्ट, येलो बेल्ट, ग्रीन बेल्ट, ब्लू बेल्ट, रेड बेल्ट, ब्लैक बेल्ट। हमारे दर्शकों को कुछ बताना चाहोगी इस विषय में? हाँ ज़रूर, हम लोग के लिए ये हमेशा होता है कि दरबार एकदम खुला रहता है कि आप आइए और सीखिए। और सेल्फ डिफेंस तो गर्ल्स के लिए ज़रूरी होता है, तो गर्ल्स को भी खास करके बोलना चाहती हूँ। और स्वास्थ्य भी इससे बना रहता है, फिटनेस पे ध्यान भी होता है और फिटनेस भी बनी रहती है ताइक्वांडो से, और पढ़ाई में भी मन लगता है। जैसे देख सकते हैं कि इतने छोटे छोटे बच्चे भी यहाँ पे ट्रेनिंग ले रहे हैं। तो आपने देखा कि चैंपियंस ताइक्वांडो एकेडमी में किस प्रकार से, किस गतिविधियों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे ट्रेनिंग करवाई जाती हैं और शरीर को मजबूत बनाने के लिए, स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए यहाँ पे कसरत कराई जाती हैं, एक्सरसाइज कराए जाते हैं और मार्शल आर्ट से भी रिलेटेड यहाँ पे ताइक्वांडो सिखाया जाता है, ताकि बच्चे और बच्चियाँ अपने आप को सेल्फ डिफेंस कर सकें। तो हर बच्ची के साथ हमेशा माँ बाप और पेरेंट्स नहीं रहते हैं, जिस वजह से बच्चियाँ कभी अकेले कहीं सुनसान सड़कों पे निकले पढ़ने जाए, कुछ मनचले लड़के अगर उन्हें अटैक कर दे उन पे, तो फिर उस समय ये काम आता है। और चलते चलते हमारी जनता से क्या अपील करना चाहते हैं? जी धन्यवाद सर। मैं गोपालगंज वासियों से यही अनुरोध करूंगा कि गोपालगंज की स्थिति बहुत ही अच्छी नहीं है, बहुत सारे कांड हुए हैं। पिछले साल देवापुर में एक नाबालिग लड़की को जो 10th क्लास में थी, उसको कुछ लड़कों ने स्कूल में टांग के जान से मार दिया था, तो जो बहुत ही दुख की घटना है। तो गोपालगंज में भी इस तरह की घटनाएं हो रही हैं। और आपने बिल्कुल सही कहा कि पेरेंट्स और भाई बहन जो भी हैं, हम लोग हमेशा साथ में नहीं रह सकते, इसको लड़कियों को खुद ही आत्मनिर्भर होना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं सबसे अनुरोध करूंगा कि सभी अपने बच्चियों को, अपने बच्चे को इतना स्ट्रांग बनाए, इतना मजबूत बनाए कि वो अपनी रक्षा स्वयं कर सके। और दूसरा जो बेनिफिट है वो स्वास्थ्य को लेकर है। बच्चे अगर स्वस्थ रहेंगे तभी वो अच्छे से पढ़ पाएंगे, तभी उनका शरीर का संपूर्ण विकास हो पाएगा। स्कूलों में बच्चों का सर्वांगीण विकास होता है, जो कि अभी बंद है। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि एकेडमी में जो भी इस तरह की फिजिकल एक्टिविटी वाली एकेडमी है वहाँ पे भेजा जाए, और जिसमें हमारा गायत्री परिवार और ये चैंपियंस ताइक्वांडो एकेडमी बहुत ही कार्यरत है, बहुत ही प्रयत्नशील है। छोटे बच्चों से लेके बड़ी लड़कियों तक को ट्रेनिंग दिया जा रहा है, तो ये बहुत ही मतलब फ़ायदेमंद है बच्चों के लिए। तो मैं सबसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी जुड़े और ताइक्वांडो परिवार का हिस्सा बने। धन्यवाद। मैं बता दूं आपको, ये जो एकेडमी है गोपालगंज में, जो VM फील्ड है उससे पहले केंद्रीय विद्यालय पड़ता है, उसी के बगल से रास्ता है गायत्री मंदिर का। गायत्री मंदिर के प्रांगण में ये चैंपियंस ताइक्वांडो एकेडमी के नाम से चलाया जाता है। यहाँ पे आएँ और आप लोग भी मजबूती के साथ अपना इम्यूनिटी सिस्टम को बनाएं और सेल्फ डिफेंस सीखें। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देख रहे थे खबर की दुनिया और मैं था अतुल श्रीवास्तव। धन्यवाद।